कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत करता हूं हमारे चैनल में अली कार जोन। तो गाइज़ आज हमारे यहाँ से एक कार डिलीवरी होने वाला है। तो वो कार का ओनर जब तक आता है तब तक आप लोग एक वीडियो क्लिप एंजॉय करना। तो तब तक के लिए बाय। सॉरी गाइज़, आज एक प्रॉब्लम हो गया जिसकी वजह से कार का ओनर नहीं आ सका। उसकी वजह से हमें ही आज जाना होगा कार डिलीवर करने। आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो को पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तब तक के लिए बाय, अगले वीडियो में मिलते हैं।